ये कंडेनसर, ये कंप्रेसर, एटा कंडेनसर, एटा फैन। এইটা বরফ হয়ে গেলানি ঠান্ডা হয়েকি, অত্যধিক ঠান্ডার এটা বরফ হয়ে গেলানি। ছাউ ছাই ঠান্ডা হচ্ছে, এইটা ঠান্ডা পবন এপটে বাহারছি। এপটে বরফ হচ্ছে, ये बरफ होउची, बरफ होउची सेतपटे ठंडा पवन बाहर पड़ुची। ठंडा पवन ये छाऊ छाऊ ये कंप्रेसर जेहेतु लगी, ये रिस्टार्ट ये बोर्ड टे कनेक्शन है। ये कंप्रेसर एटा हूँ फैन टाइम लगी कंडेनसर को ठंडा करने। कंप्रेसर चलती, यहाँ हूँ मोर एसी रो मॉडल, माय न्यू इन्वेंशन। ठंडा पवन भी होउची।